सभी को मेरा प्रणाम। आज मैं आपको उज्जयी प्राणायाम के बारे में बताना चाहता हूँ कि उज्जयी प्राणायाम करने से क्या लाभ है। और आज मैं जो गले के रोग होते हैं उनके लिए भी कुछ प्राणायाम, कुछ दवाएं बताना चाहता हूँ जिनके द्वारा हम लोग स्वस्थ रह सकते हैं। तो आओ हम सब आज योग सीखेंगे और योग में कौन कौन सी क्रियाएं हम कर सकते हैं। गले के रोगों के लिए उज्जयी प्राणायाम करना अति आवश्यक है और साथ में कुछ दवाएं हैं उनको भी आज मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले उज्जयी प्राणायाम को हम कैसे कर सकते हैं वो हमें देखना है। इसमें हम क्या करते हैं, श्वास को भरते हुए गले से आवाज़ करते हैं इस प्रकार। फिर इसको लंबा खींचेंगे, पूरा भर के ठोड़ी को छाती से लगा के, ठोड़ी को छाती से लाना इसको जालंधर बंद बोलते हैं। और अपनी सामर्थ्य के अनुसार हम रोक के रखते हैं श्वास को 10 सेकेंड, 20 सेकेंड, आधा मिनट। फिर इसके बाद दाहिना नासिका को दबा के बाएं नासिका से सांस को बाहर छोड़ देते हैं। ये हमारी एक आवृत्ति हुई, 1 साइकिल। इस प्रकार हम इसको 11 से 21 बार कर सकते हैं। अभी मैं 2 बार और करके दिखाता हूँ किस प्रकार हम इसको कर सकते हैं। श्वास को भरते हुए गले से आवाज करना है। पूरा भर के रोक के रखेंगे, थोड़ी को छाती से लगा के, फिर अपनी दाहिनी नासिका को दबा के बाएं नासिका से सांस को बाहर छोड़ देंगे। एक बार और करके दिखाता हूँ। पूरा श्वास को भरा, रोक के रखेंगे, कुंभक करेंगे। फिर दाहिनी नासिका को दबा के बाएं नासिका से सांस को बाहर छोड़ देंगे। ये हमारा 3 टाइम्स हुआ। जिन लोगों को गले के भयंकर रोग होते हैं जैसे थायराइड, टॉन्सिल फूलना, खर्राटे आना, हकलाना आदि गले के रोगों के लिए लाभ करता है हमारा उज्जयी प्राणायाम। इस प्राणायाम को आप स्टार्टिंग में 3 बार करें, फिर उसके पश्चात 5 बार करें। धीरे धीरे इसका टाइम बढ़ाते हुए आप 11 से 21 बार प्रतिदिन करें तो देखेंगे आपको 15 दिन से लेके 1 महीने के अंदर ज़बरदस्त इम्प्रूवमेंट होगा। और जिन लोगों की थायराइड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है उन लोगों के लिए इसको 11 से 21 बार प्रतिदिन करना है। साथ में कुछ दवाएं भी होती हैं जिनको आप अपनाएंगे तो और जल्दी लाभ होगा। जैसे सुबह उठ के आप गुनगुना पानी पिए, लगभग 1-2 गिलास, 3 गिलास, जितनी हमारी कैपेसिटी है। आप गर्म पानी में 1 या 2 ढक्कन अबाउट 10 ml गोमूत्र मिला सकते हैं। जब हम गर्म पानी में गोमूत्र मिला के पिएंगे तो हमारी थायराइड बहुत जल्दी क्योर हो जाएगी। साथ में एक हमारा एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, जैसे अपने लेफ्ट हैंड या राइट हैंड में आप अंगूठी के नीचे यहाँ पर इसको इस प्रकार प्रेस करेंगे तो इसे दबाने से भी हमारी थायराइड धीरे धीरे क्योर होती है। इस प्रकार कितनी देर दबाना है इसको, आप 2 से 3 मिनट प्रतिदिन दबा सकते हैं। खाना खाने के 2 घंटे बाद भी दिन में भी आप दबा सकते हैं। 5 मिनट भी कर सकते हैं धीरे धीरे। यहाँ पे दबाएं, इस हाथ में भी दबा सकते हैं ऐसे करके। ये जो कर्व बना हुआ है यहाँ पर अंगूठी के जस्ट नीचे, यहाँ आप दबाएंगे तो इससे धीरे धीरे थायराइड ठीक हो जाएगी ऐसे। साथ में आप एलोवेरा जूस भी ले सकते हैं। लगभग 20 ml एलोवेरा जूस आप 1 कप गुनगुने पानी में प्रतिदिन सुबह पिए, इससे भी थायराइड में लाभ होता है। साथ में 2 आसन और बता देता हूँ जिनसे थायराइड में लाभ होता है, शर्वांगासन और हलासन। और भी आसन होते हैं आपका, जैसे
सेतुबंध आसन है, और आपका उष्ट्रासन है, और आपका मत्स्य आसन है। इन आसनों करने से भी इसमें लाभ होता है, लेकिन मैं आपको 2 आसन बताता हूँ जिनसे आपको थायराइड में जबरदस्त लाभ होगा। शर्वांगासन होता है, जो कि सर्वांगीण विकास के लिए लाभ करता है, और इसको हम थायराइड में भी कर सकते हैं। इस प्रकार लेटने के बाद दोनों पैरों को धीरे धीरे उठाएंगे और कमर के पास हाथ लगा के और रोक के रखना है। यदि हम ये सर्वांगासन को करते हैं तो इससे हमारे बालों में शाइनिंग आती है और हमारी आई साइट इम्प्रूव होती है। कान के लिए, नाक के लिए, गले के लिए ये शरीर के सर्वांगीण विकास के लिए लाभ करता है। आप इसको प्रतिदिन 2 से 5 मिनट कर सकते हैं। और इसी में तीसरा होता है हलासन। पैरों को जमीन से लगा देते हैं पीछे। तो धीरे धीरे वापस, फिर बाएं करवट लेके बैठ जाए। ये जो सर्वांगासन और हलासन था, आप इन दोनों आसनों को 1 से 2 मिनट कर सकते हैं। 2-2 मिनट भी कर सकते हैं और 1-1 मिनट भी कर सकते हैं। तो देखेंगे आपको थायराइड में जबरदस्त लाभ होगा। ये थायराइड के लिए मैंने आपको सबसे पहले 2-3 बातें बताई, उनका पालन करना है। जैसे सुबह उठ के पानी पीना, और उसमें गर्म पानी में आप 1 से 2 ढक्कन गोधन आर्कवीट डाल सकते हैं, जो कि आपको पतंजलि में रेडीमेड में मिल जाएगा। और यदि आप घर पे भी बनाना चाहें तो जो गाय देसी गाय हो और वो अपना जंगल में घूमती हो या कहीं अपना घूमने फिरने वाली हो, उसका आप गोधन अर्क लेके बॉईल करके और उसको 8 परत कपड़े की बना के छान के रख लीजिए, और फिर आप उसको सुबह शाम 1-1 ढक्कन गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। धन्यवाद।